भाई क्या तुमने कभी सोचा कि एसी का टेम्परेचर 16 डिग्री सेल्सियस के नीचे क्यों नहीं होता? मतलब ये तो है ही ठंडा करने के लिए ना, तो 16 डिग्री सेल्सियस के नीचे भी टेम्परेचर होना चाहिए था। तो देखो, वैसे तो ये कहा जाता है कि इससे नीचे टेम्परेचर ना देना इंसान की हेल्थ के लिए अच्छा है, एनवायरमेंट के लिए भी अच्छा है, पर ये सब फालतू की बात है। मेन बात तो ये है कि एसी में इवेपोरेटर, कंप्रेसर, रेफ्रिजरेंट और भी कई सारी चीजें लगी होती है। पर अपने काम का इवेपोरेटर, ये भाई साहब कूलेंट की मदद से हवा को इवेपोरेट करते हैं और उसे ठंडा बनाते हैं, और फिर जाके एसी में से ठंडी ठंडी हवा आती है। पर अगर एसी में 16 डिग्री सेल्सियस के नीचे टेम्परेचर होगा तो इस इवेपोरेटर में बर्फ जम जाएगी और ये खराब हो जाएगा।